ये रही अपनी बाइक, ये रही की। तो इसको करता हूँ मैं ऑन। ये चेक करो क्या लेकर आया, हाई बड़ी 150। हे जेम्स, मेरे पास है Yamaha MT-50 2024। तो इसका एक एग्जॉस्ट साउंड सुनाने वाला हूँ। ये चेक करो गाइज, इसका लुक चेक करो। फर्स्ट ऑफ ऑल लुक चेक करो, उसके बाद मैं एग्जॉस्ट सिस्टम सुनाने वाला हूँ, एग्जॉस्ट का साउंड सुनाने वाला। ये है एग्जॉस्ट और ये रही अपनी बाइक, ये रही की। तो इसको करता हूँ मैं ऑन। ये चेक करो क्या लेकर आया, हाई बड़ी 155। तो मैं चेक करने वाला हूँ इसका। ये रहा इसका इंजन किल स्विच, मैं चालू करता हूँ। ये चेक करो, विदाउट एक्सीलेटर। ये रहेगा कुछ आगे की लुक।